हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं एम डी असलम। और ऑडी है हमारे पास S-Line S-Sport। तो इसका इंजन टाइमिंग हम जानेंगे किस तरीके से मैच करते हैं। नज़दीक ले जाओ भाई। जैसे आप देख सकते हैं ये बॉस पंप की टाइमिंग है। यहाँ पर बॉस करने के बाद एकदम फ्री रहना है। और ये देख सकते हैं आप कैप इधर लॉक होता है। और ये टेंशनर जो है ये कप के बीच में ही टाइट करना है हमें। ये देख सकते हैं आप। और इधर आपको क्रैंक का दिखाते हैं। फिर लाइट उठाइए भाई, बस ये देख सकते हैं आपकी ये पिच यहाँ मैच करना है। इसके अंदर पुल्ली में मार्क नहीं है, पर ये मेन पुल्ली से आप मिला सकते हैं। ठीक है, तो ये इसका कंप्लीट है ऑडी A3 S-Line का टाइमिंग।